इस प्रकार से कीर्तन का इतना सुंदर भाव से कृष्ण नाम धरे कौतव विकसित होके मेरे चित्त के द्वारा ईश्वर दिखाई चीन How beautiful are the glories of the holy name. Just ईश्वर ने विकस दिखाई नीचे के चित्त हो लाए कृष्ण पूर्ण विकसित हो गया ब्रजे मरे जाए लो या दिखाई मरे स्वरूप मिला Just by a slight manifestation of the holy name, my mind becomes cleansed. All previous impressions, but then when the name becomes fully manifest, it manifests my swarup and establishes me in Vrindavan Dham. Purna bhaje mare ja dekhai mare dekhai mare swarup bilas ta uske baad na purna vikasit hoya jaye dekhai mare
পূর্ণ বিকশিত হইয়া ব্রজে মরে যায় দেখায় মরে স্বরূপ বিলাস। আমারে স্বরূপ প্রকাশ দেতা হ্যাঁ, ফির কিয়া করেগা সিদ্ধ দেহ, সিদ্ধ দেহ মিল যায়গা, সিদ্ধ সিদ্ধ দেহ দিয়া উসকে বাদ মে সিদ্ধ দেহ দিয়া কৃষ্ণ পাশে রাখে গিয়া দেখায় মরে সর্বনাশ। এই দেহেরা মতলব এই যে পঞ্চভূত দেশ কে তো সর্বনাশ। সো what will happen when the name fully manifests, then it will show me who am I in my swarup, my spiritual form, and the name will take me close to Krishna, Krishna Pash, close to Krishna. And this body, anyway, it will be decomposing. It's Sarvanash means it will be destroyed. So what is the use of this body? So in this time, we should take the help of Harinam and realize our real self and be established in Braj. Krishna nama chinta mani akhila rasir kani nitya mukta shuddha rasa. Krishna nama jehna akhila raska kani khan. The holy name is the embodiment of all divine mellows and relish of transcendental loving relationships. Krishna is akhi rasa mein nitya mukta shuddha rasa mein. Naam kaise mukta hai? Shuddha rasa swarup. It is eternally liberated. Nitya mukta shuddha, it is eternally pure. And nitya mukta shuddha, nitya mukta rasamai. It is full. It is full of the most divine mellows of loving transcendental relationships. Namer balai jato sabalai hoi hato tabe mor sukhi hoga. Hai naam ka naam karne se jitna jit ka anarth ho samukt ho jayega. Anarth se mukt ho jayega. Tabe mor tab hamare sukh man mein hriday mein sukh ka uday hoga. By chanting the holy name, all our anarthas will be completely vanquished. And we will relish transcendental bliss in our heart. Shri Radha Krishna Pada Kamale Ma Kamane Lohi Ve Chara Sara Tira Dina Kariya Bhaktivinoda Thakur was saying that I am the humble maid servant
of Lalita Devi. And I am holding her lotus feet very tightly. Hari Hari Arkiya Manada Sakti Chariya Purusha Diham Kaviva Prakriti Hava Guru Ange Chandana Parava Taniya Vajiva Chura Nava Gunti Hara Hari Velam Sanapule Malagati Diva Sanapule Malagati Diva Nanapule Malagati Diva इसको दे दो ग्रंथ छोटे वाला नवगुणानापुले मलागाती दिवो बैग में होगा बैग में नहीं इसको मैं लेता हूँ अभी तक मिलते हैं Maharaj, how it starts? Hari Hari? Hari Hari, Arki Amanoda. Arki. Araki emona dasa arak arok kobe plakti be dasa. We have two here starting Sanatanam, Deha Morei Ghanam,
है ना, इसको समझ। हम लोग जब भजन करते करते ना, गुरु कृपा से जब मेरी सिद्धि देव प्राप्ति हो जाती है, तो हमको निकुंज राधा कृष्ण निकुंज जो निकुंज अवस्थान कर रहे, उससे हम क्या सेवा करें। So when by the mercy of the spiritual master we attain the knowledge and the realization of our true self, our swarup, then we will be established in Vrindavan, and then what kind of service we will do, that we should meditate on. Kaiti hari hari ar ki emon dasha hobe, amar aisa dasha hona chahiye chhariya purusha dekho कवे व प्रकृति हव दुहु अंगे चंदन पा। समझ में आते है ना, थोड़ा सा तो हिंदी से हिंदी समझ लो। छाया पुरुष दियो, ये पुरुष अभिमान ना छोड़ देने, अकेले ईश्वर कृष्ण और सब प्रकृति। हम लोग पुरुष नहीं है ना स्त्री है, ये पुरुष स्त्री जो है बाहर का चूल्हा है। We should give up the false identification with the material bodies. We are not male or female. We are beyond that. मैं क्या करूँगा? दुहु अंगे चंदन, राधा कृष्ण का दोनों अंगों में चंदन बनाए थे, चंदन का लेप करूँगा, है ना? चंदन घस के चंदन लेप करूँगा। So what service will I do? I will offer fresh, fragrant sandalwood to Radha and Krishna. Taniya bandhi ba chura navagun chahare bera nana phule mala gathi de. Chura hai na mukut, mukut taan ke khich karke usko baat. Wonderful. Ha, sundar sundar phool leke mala bana karke dono ko pehchaan. So I will make very beautiful crowns and decorate them with a lot of beautiful flowers and offer it to the lordships. Krishna ko main pita vasan banaunga. I will give the golden dhoti to Krishna. I will make him wear it. Pita vasan ange paraiva sakhi san, kiske sath mein? Sakhiyo ka sath leke sath mein main Krishna ka pita vasan banaunga. Together with the sakis in badane tamul diva, tamul matlab paan hai na, paan duhur va manohari heri va nayan gari nilambare rahe. Aap aise Krishna sabha ho gaya na, ab radhani ka sabha kaise karega? Radhani ka sabha duhur va manohari, dono ka roop मनोहारी तो हमारे मन का हरण कर लेगा, दोनों को रूप देखते हुए मन एक तो हरण कर लेगा, नयन नेत्र द्वारा दोनों का रूप देखते हुए हेरी व नयन भरी एकदम दोनों नेत्र द्वारा हर के में राधा कृष्ण को उनका रूप जो है वे दर्शन करते रहेगा। उसके बाद में राय राधानी को क्या करेगा? राय शब्द तो बोलते राधा नीलांबर उसमें क्या करेगा? मालती फूल पहनता है सेवा हो इस प्रकार से स्वरूप सिद्धि तरह इस प्रकार से एक कीर्तन करना चाहिए, प्रार्थना करना चाहिए इस प्रकार से। So I will braid the beautiful hair of Radharani, and within those braids I will weave garlands made from malati flowers, that is jasmine flowers, very fragrant jasmine flowers. So for us to be enabled to do all this service, we have to meditate on our swarup, we have to realize our swarup, and for that it is very important to sing these kirtans
that invoke this longing for realizing this. शेरु को माधुरी देखी बा नयन भरी यही करी मने अभिला इस प्रकार से दोनों का रूप माधुरी नयन भर के दर्शन कर यही मेरे अभिला. In this way, with this transcendental vision, I shall behold the divine couple, and this is the fulfillment of all my desires. इस प्रकार से नरोत्तम ठाकुर दीनी होके प्रार्थना कर जय रूप सनातन देह मोर यही धन. नरोत्तम ठाकुर प्रार्थना कर रहा है हे रूप सनातन मेरे के यही धन दो और कुछ धन मैं प्रार्थना नहीं कर निवेदियो नरोत्तम ठाकुर निवेदन कर रहा रूप सनातन का पाद. In this way, Narottam Das Thakur is begging at the feet of Rupa and Sanatan, "Hey Rupa, hey Sanatan, please give me only one wealth, and that is this transcendental service." Radhe Jaya Jaya Madhava Dvayi. Hare Rama, Rama Rama, Hare Rama.
थोड़ा सा कीर्तन को थोड़ा दर्शन कर। हाँ जी, हरी हरी आर किया मनो दर्शन, मतलब अभी कीर्तन किया ना, उसको थोड़ा इंग्लिश, हिंदी समझते हैं ना, हिंदी समझते हैं यार, हिंदी समझते हैं। मैंने अभी एक कीर्तन किया है ना, उसका थोड़ा सा बांग्ला है ना, ये ले लो, इसको दे दो, कम के वाला नीचे लगा। Yes, but he'll be sitting. No problem. एक कीर्तन ऐसा ना, हम लोग गुरु के पास ही भजन राज्य में हम लोग आया है ना, तो भजन करते करते भजन का लालच, भजन करते तो हमारे लालसा क्या होना चाहिए, जैसे तारण भाजी बोलते ना, कि लालसा ही एक मत का हमारे ध्वन है, श्लोक है ना, कृष्ण और स्वभावित मोती, परिपक्व अवस्था में जब आ जाऊंगा हमारे कौन सा लालसा होना चाहिए, नरोत्तम ठाकुर कीर्तन कर रहे हैं, हरि हरि आर की अमन दशा हो, हे हरि मेरे कब ऐसा इस प्रकार दशा होना चाहिए, छारिया पुरुष देव कवे बा प्रकृति हब दुहु अंगे चंदन परा, थोड़ा समझ गया ना, मेरे पुरुष देकर मैं छोड़ दूंगा, मतलब मैं स्त्री हूँ पुरुष हूँ, ये तो बाहर का चूल्हा है ना, आत्मा का तो चूल्हा नहीं, आत्मा भगवान का नित्य सेवा का ही चूल्हा है, ये बाहर का संसार को भोग करने के लिए चूल्हा बनाया, इस चूल्हा में हम तो ये तो एक दिन खत्म हो जाएगा, जल जाएगा, आत्मा नित्य नित्य वस्तु है, शाश्वत वस्तु है, आत्मा धर्म में हमको प्रतिष्ठित होते हुए नित्य लालसा लेके भगवान का भजन करने के लिए प्रयास करना, तो छारिया पुरुष कवे बा प्रकृति हो, अकेले ईश्वर कृष्ण आर सब प्रकृति, जगत में एक ही मात्र पुरुष है कृष्ण, आर हम लोग सब प्रकृति, चाहे हम लोग बाहर से स्थित पुरुष, ये तो बाहर का है, सभी हम लोग, तो इस प्रकार से मैं पुरुष देव छोड़ के है ना, छारिया पुरुष कवे में प्रकृति अवस्था में आके दोनों दुह का अंग राधा दोनों अंग में चंदन घस के, जैसे दामोदर में हमारे तो ऐसे लगा हुआ प्रेम कहे ना, दामोदर में ऐसे नियम है, दामोदर में रात को दामोदर को जयपुर में जाओ, अब जब दर्शन करने जाओगे तो जो राधा गोविंद मूर्ति है ना, रात को एकदम ऐसा पूछ देगा, फिर जो जब सिंगार आरती के पहले रोज उसका अंग अंगन करे आंखें का, देखा है ना दामोदर में, तो हर मंदिर में है, हर मंदिर में नहीं, हमारे तो ऐसे पेन कर दिया, पेन करके रखा ना, राधा श्यामल सुंदर, हाँ सब दिखा, राधा दामोदर में जो पुरातन जत्रा मंदिर, राधा दामोदर श्याम सुंदर और जयपुर में गोविंद गोपीनाथ मदन मोहन, नियम है इसको एकदम कमरे से पूछ देगा, फिर सुबह उठ के जब मंगल आरती के बाद में जो सिंगार होगा ना, पूरा अंगन कर सुंदर, देखा ना दामोदर में कैप्टन लगाते हैं एकदम पूरा कपाल भर देता है, देखा होगा ध्यान देना, एकदम पीला पीला है ना, सुंदर करके बनाते हैं, हम तो आप आजकल तो देखना, हम तो पहले देखता था ना, जब जाते थे ना पहले हम देख हमारे सामने लगाते थे, हम तो उस समय भीड़ भाड़ नहीं था, आजकल तो कपड़ा लगा के, उस समय कपड़ा बाहर से पर्दा नहीं लगाता था, जब ये लगाते थे ना हमारे सामने, आजकल तो पर्दा लगा के भीतर लगाते हैं ना, आजकल हम पहले जमाने में वो पर्दा नहीं लगाता था, हम लोग जाके देखते सुंदर करके एकदम। So Maharaj is just repeating the kirtan translation, and I mean, साधक को अपना हाथ से माला बना करके ठाकुर को पहनाने के लिए अवश्य ही ध्यान रखना चाहिए, चाहे आपके घर में छोटे गोपाल हो है ना, माला अपना थोड़ा फूल लेके कभी समय मिल जाए, आज मेरे समय खाली है,
फूल लेके माला बनाया दिया। हाथ से कुछ सेवा करो, बाजार से लेके फूल माला लिया लगाए दिया। हमने हम लोग प्रथम जीवन में हम लोग मठवासी में कभी भी हम लोग बाजार से माला लेके नहीं करते थे, फूल बागीचा ही में होता था हमारे। आजकल देखो सब सका बिल्डिंग बना देता है, सब गेस्ट हाउस बना रहे पर सका। पहले ठाकुर जी के लिए फूल तुलसी का अवश्य एक स्थान होना चाहिए। देखो मैं अभी तक मेरी 81 उम्र है, अभी मैं दोनों तरफ बागीचा करता हूँ, सभी जानते हैं, देखा होगा बगीचा बना कर रखा देखा। So Maharaj is saying that here we see in the transcendental vision or darshan of the Vaishnavas who are describing the divine pastime, how they are giving the mukut, the crowns, and then they fix it very nicely from behind, and then they add beautiful decorations with flowers. And these flower garlands are strung every time by themselves. And so he was explaining that when we cook for the Lord, for example, then often we think, oh, what tasty thing will I cook today? And so our mind is having a slight enjoying tendency there, which is not very helpful. But when we offer flowers, when we make flower garlands, there is very little chance, practically no chance for us to have this enjoying tendency. That's why Maharaj is saying this is a very wonderful service where we can get a lot of benefit. And the early days, we used to not go to the market and get flowers, because those days there were so many flowers everywhere. We had a big garden in our Badamat, in our big mat. There was no guest house, there was just flower gardens. And so by doing this service, we get so much benefit. But nowadays, there's only buildings everywhere, no more gardens. And so this is a shame, because we are not anymore encouraged to do this service. But we can get so much benefit from that. So please, when you are at home, at least make a little garland by hand for your Thakurji, because it is such a wonderful service. Pita basan ange parai basaki sange badane tambula divar. एक कृष्ण सेवा कैसे करना, पीतभूषण ठाकुर जी के पहनाते हैं और बदर में तांबूल मतलब पान देता है। इसके बाद में राजधानी की सेवा कैसे करना चाहिए। दुह रूप मनोहारी हेरी व नयन भरी, दोनों का जो रूप का मनोहरी रूप जो है, मैं नेत्र द्वारा नयन भर के दर्शन करूँगा। उसके बाद नीलाम्बर, राजधानी का नीलाम्बर में पहनाऊंगा। So then I will offer betel nuts to the lordships, and when they are satisfied, I will behold their divine forms, and by that my eyes will be very, very happy. And after that, I will, the pitambar, what it was said? The yellow dress, no? Nilvasan. Nilvasan. Radharaniko. Then I will make Radharani wear her beautiful Nilvasan, her blue dress. Uske baad mein navaratra jariyani banav vichitra beni bandhi vichitra beni tate phula malati gathiya. Hai baal hai na, uska sundar karke jori dara ratna rupi jori ke bana karke और विचित्र बेनु, बेनु होता है ना ऐसे, जैसे तुम जानते हैं, ताते फूल मालती, उसके ऊपर मालती का माला बना करके लगा देगा। Then I will make beautiful braids with the wonderful hair of Radharani, and I will intertwine beautiful flowers and strung garlands of jasmine flowers. इस प्रकार से दोनों को सेवा किया है। सेवा करने के बाद बोलता है, इतना रूप माधुरी, दोनों का जो माधुरी रूप, पहले नयन भर के फिर बोलते हैं, इतना सुंदर सजा करके मैं उनको रूप माधुरी नयन भर के दर्शन करने की मेरी मन में अभिलाष है। सो दैट माई आईज विल ऑलवेज बिहोल्ड दिस ब्यूटिफुल दर्शन ऑफ दिस वंडरफुली हैप्पी एंड शाइनिंग फॉर्म्स ऑफ द लॉर्डशिप, दैट इज my very desire in my life. इसलिए नरोत्तम ठाकुर निवेदन कर रहा है रूप सनातन के पाद पद में
यही मेरे एकमात्र धन होना चाहिए, यही सेवा एकमात्र हमारे परम संपद है. That's why Narottam Das Thakur is begging at the feet of Rupa and Sanatan, please, only give me this wealth. That's all I want. आज कथा सुनने गया था आपने? हाँ. देखा था? हाँ, मैं गई. बिना निमंत्रण. कोई बात नहीं. मैंने सोचा मैं सुनना चाहती हूँ. लालसा अनुसार. मैंने एक श्लोक बोला था ना? चिपका मैं बैठ कर. हरि बोल हरि बोल. आइए आइए. आप स्पेस दे. ओह सॉरी सॉरी. अच्छी तो आज गए महाराज नहीं? महाराज एक गिलन तीन तो समय. कोठा है? कोई नहीं कोई. अच्छा चलेगा. Is this enough? Oh, sorry. You have to manifest your lagu siddhi. Is it possible? Or you can move a little bit further? मैंने एक श्लोक उठाया था ना, सुना है ना आपने? हाँ, अच्छा लगा. उपासतंग बा गुरुवर चकोटि अधि अतंग बा सुति शास्त्र कोटि चैतन्य कारुण कटक भजां भवेश्वत परम रस लाग. ये मैंने कोटि कोटि गुरु श्रेष्ठ गुरु को मैं उपासना किया है, जानते ऊपर है ना. श्रेष्ठ श्रेष्ठ एक श्लोक का अर्थ है, सुना होगा आपने. कोटि कोटि मैंने गुरु को धारण किया है, उपासना किया है. ओजी अतंगबा श्रुति शास्त्र कोटि. श्रुति शास्त्र आदि जितना मैं खूब अध्ययन किया है, परंतु निकुंज जिले का जो रहस्य रूपी जो सेवा हमको इस गुरु गुरु को उपासना करते हुए श्रुति शास्त्र अध्ययन करते मिलेगा नहीं, मिला नहीं है. जब तक चैतन्य महाप्रभु जी का कृपा कटाक्ष मेरे ऊपर वर्षित तो नहीं होते हैं, तब तो जिसके ऊपर हो जाए सद्वय रहस्य वस्तु को प्राप्त हो जाएगा. विधि भविष्य में मिले नहीं मिले, इसलिए एकमात्र चैतन्य महाप्रभु जी का अनुयायी को आश्रय करके भजन करने के लिए प्रबोधन सरस्वती पाद इस श्लोक को विचार किया. आज मैंने बोला होगा, आप तो सुना होगा. ये श्लोक बहुत सुंदर श्लोक. उसके ऊपर मैंने बताया कि माँ, हाँ जी, कि सारा चप करते हैं ना जीवन जनार्दन महाराज जी जो भक्ति सिद्धांत सरस्वती पाद ने मालिश किए ना. हाँ. आपने बताया इसके बारे में. मैंने उनको दर्शन दो किया, उनको कई बार दर्शन किया. वो हमारे मठ में आते थे, रहते थे. जनार्दन महाराज कहते थे ना. महाराज का सबसे बहुत विचार था राधा रानी को अनुयायी होके भजन करने के लिए किया है, सबको उपदेश देता है. उनका राधा सुधीर संगीत का बहुत श्लोक उनको याद था, बहुत. जहाँ भी जाएगा आखिर में एक राधा रानी राधा सुधन के श्लोक को व्याख्या अवश्य करेगा. मेरे भी 50 याद है. हरि बोल. हमारे भी 50 श्लोक याद है. एक श्लोक सुन लो. वेणु करानी पतित सलितं शिखंड, है ना. भस्तं च पीत वसनं ब्रजराज सुनो यस्य कटक सरघात विमुचितस्य तराधिकं परिचरामि कदारसेन. कहते राधा रानी का कृपा कटाक्ष से कृष्ण का वेणु अब नाम गिर जाते, पीतो वसन स्वलित हो जाता है, मुकुट स्वलित गिर जाता है. इस प्रकार जो राधा रानी उनको परिचर्या करने के लिए हमारे मन में इच्छा. कितना सुंदर सुंदर बहुत श्लोक राधा रानी का श्लोक से खुल के सरस्वती पर सरस्वती लिखा है. So, Maharaj just now spoke about a beautiful sloka verse from Radhara Sudhanidhi, which the meaning says that by the slanting view of Radharani, Kripa Kataksh, Sri Krishna's Amshundar's flute falls down from his hand automatically, spontaneously.
आप कृष्ण कृष्ण कविराज गोविंद लामी कृपा हम लोग श्रवण करने के लिए प्रयास करते गुरु कृपा से। काल हमने श्रवण किया है जी कृष्ण का रूप देखते हुए राधा ने के पांच इंद्रियों एकदम आकर्षण करके रखा। आज बोल रहा है विशाखा सखी को, हे सखी उनको जो कांति है शरीर का जिस प्रकार से नव जलधर नया बादल होता है ना, उस बादल का माफिक उनको सुंदर कांति है। और बसंत जैसे विद्युत माला जैसे विद्युत चमकाते हैं इसी प्रकार विद्युत चमकाते इसी प्रकार से उनके बसंत का परिधान किया है। उनका हाथ में मुरली जो है अपूर्व शोभित हो रहा है। उनको बदन चंद्र मुखमंडल है चंद्र का माफिक सुंदर सुशोभित हो रहा है। हमने सिख पिच्छ धारण किया है, गलदेशनी नक्षत्र माला दलित हो रहा है, दुलता है, दुदुल नमन होता है। इस प्रकार मदन मोहन मेरी चक्षु का आंखों का जो तृष्णा बढ़ाए दिया तो ऐसे दर्शन करते थे धीरे धीरे बढ़ रहा है दर्शन से मारा देखा ना। कृष्णदास कबीरा जी बोल से सो कृष्णदास कबीराज इज गिविंग अ ब्यूटीफुल एक्सप्लेनेशन ऑफ the beauty of Shyam Sundar. Radharani is speaking to Vishakha. Oh, Radharani is speaking to Vishakha, that's what I'm saying. So Radharani is speaking to Vishakha. No, Vishakha Sakhi ko bol raha hai. Achha, Radharani is speaking to Vishakha Sakhi that Shyam Sundar's body color is like the new cloud in the sky which will just be a rain. And or his pitambar, his dress, is just like a lightning. So it's the lightning in the cloudy sky. And his face is so beautiful, like a moon facet. And the garlands are swinging over his neck, around his neck. And I am completely enamored by the beauty of Shyam Sundar. So Radharani is enamored and she is speaking to Vishakha Sakhi. He is Sakhi. Unka je kantha ka awaj jo hai, gambhir hai. Jis prakar se gufa ka andar mein sher singh hai, jis prakar se shabd karta hai. Hamare Guru Maharaj ji ka jo shabd hai na, बहुत गंभीर था। मैंने जब महाराज जी कथा बोलते थे जैसे गुफा का अंदर से शब्द आता था, इस प्रकार गुफा का आवाज होता है ना बस गंभीर होता है। इस प्रकार से कृष्ण का जो जैसे मेघ बादल का गंभीर बोलता है ना, इसी प्रकार से कृष्ण का कंठ का आवाज है। और कर्ण को कर्ण में भूषण ध्वनि और उनके परिहास का जो वचन में जो परिहास है विभिन्न भंगी द्वारा प्रकाश करते थे। और उनको मुरली ध्वनि जब करते थे लक्ष्मी आदि जितने महिला का हृदय जो है एक धारण कर लेते थे। राधा रानी इस प्रकार से कृष्ण का रूप का वर्णन कर रहा है विशाखा सखी बोलते हुए। इस प्रकार से ही मदन मोहन मेरे दोनों कर्णों में इस प्रकार से आनंद को विस्तार कर रहा है। सो राधारानी कंटिन्यूज द ग्लोरिफाइंग द ब्यूटी ऑफ श्याम सुंदर। शी सेज दैट श्याम सुंदर्स फ्लूट द म्यूजिक फर्स्ट वॉइस सॉरी श्याम सुंदर्स वॉइस इज वेरी
deep. It comes as it comes from the cave, very grave, and it's a very voice which has got a lot of gravity in this. And like the rumbling of the clouds. Like the rumbling of the clouds, yeah. So like the rumbling of the clouds when there is a thunderstorm. Like that, you know. So it's a very grave sound, and it comes from inside the heart kind of thing, not just from the tongue. And Shamsundar's flute, the tune from the flute which comes from Shamsundar's flute attracts everybody, including Mahalakshmi. So Radharani is saying that my ear is always listening to the jingle of Shamsundar's, all the beautiful voice and the sound which is coming from him. I'm completely enamored by Madan Mohan. So she is denoting or speaking Shamsundar as Madan Mohan over here. इस प्रकार से चक्षु का वर्णन क्या किया पहले, उसके बाद में कर्णों का कर्ण द्वारा क्या श्रवण किया है वर्णन करने के बाद, इसके बाद नाक, दोनों नाक में क्या सुख मिला है राधानी को वो वर्णन कर रहा है। हे सुखी, निगमदी जो इस शिवंगे सौरभ तरंग द्वारा अंगन अंगन पुष्पित है। निगमत मतलब हरिन का एक मत रहते है, वो बहुत सुगंधी होता है। उस सुगंधी को मेरे सारी नाकों का जो अंगन है पुष्पित करके रखा, और उनको देह में अष्टपर्थात पदद्वय करद्वय नेत्रद्वय नाभि मुख, आठ हो गया ना, दो करद्वय पदद्वय, दो पदद्वय करद्वय, दो चार नेत्रद्वय, छ नाभि मुख, आठ हो गए। इस पर भगवान का जो पदद्वय करद्वय नेत्रद्वय नाभि जो मुख, ये अष्ट जो है अंग, अष्ट कमल का माफिक, और उसमें कर्पूर युक्त पद पे सुगंध परिवृत कर दीजिए। कर्पूर जैसे सुगंध पद्म में जैसे कर्पूर लगा हुआ है, इस प्रकार से सुगंधी नासिका द्वारा हम ले रहा हूं। जिन्हें मिगमत कर्पूर उत्कृष्ट चंदन अगुरु प्रभृति दर्पण द्वारा बिन्वित अंग चर्चार अंग विलेपन करते कहते, मिगमत कर्पूर सुगंधी चंदन अगुरु ये समस्त जन उनका शरीर में लगा हुआ है। इस प्रकार में मदन मोहन को दर्शन करते हुए नासिका द्वारा मेरे सुख को विस्तार कर रहा है, बढ़ा दी। Now Radharani is feeling the smell, the aroma, the beautiful aroma coming from Madan Mohan's, Shamsundar's lotus body. So there are eight different entities, like two feet, like two lotus feet, two lotus hands, two lotus eyes, navel and nose. I think nose. Eight was nose, I think. Yeah. So total eight. So eight lotus. Complete eight lotus. And from this, is it from the lotus is having giving aroma? Radharani is seeing eight lotuses in front, and from there the lotus is giving aroma mixed with mrigmad, which is kasturi, which is very, very dense, intense smell of amorous mood. Kasturi, mrigmad. Then camphor. Then very aromatic sandalwood paste. Agoru, which is also used in temples. So it is a mixture of all this thing, which looks that Madan Mohan's body is pasted
with all these beautiful aromatic ingredients. Radharani's nose is feeling the aroma and she's getting completely ecstatic. And it's her mood is aroused. So Shamsundar is making Radharani thrilled. ये चतुर्थ जाम देखो बहुत सुंदर वर्णना किया पूरी ग्रंथ में चतुर्थ जाम एक जाम मतलब एक लील है ना प्रथम जाम द्वितीय जाम तृतीय जाम तो सवन कर लिया ना चतुर्थ जाम इतना बड़ा मोटा पहले देखो हम छोटी छोटी सी ग्रंथ एक ता जाम हां एक ता इतना वर्णन किया ये तो चतुर्थ जाम में जो राधा रानी राधा कुंड बैठ के सब सवन कर रहा आनंद ले रहा है ना कितने ग्रंथ है एक ही जाम में आई थॉट दिस इज द कंप्लीट बुक but this is only 3 hours thinking this is the complete 8 one of the 8 yams this is only one yam 1/8 so there are many books like this we miss more ras yes and isme to aisa bangshi haran jaise kaise gopiyon ka bangshi ka haran kiya sab banan kitna banan kiya And he wrote most on the 4th yam. आप जो है राधारानी मदन मोहन को दर्शन करते हुए बुक्ख स्थल में कैसा आनंद लिया ये वर्णन कर रहा है कहते बुक्ख स्थल उनको विस्तीर्ण है कृष्ण का जो बुक्ख स्थल एकदम विस्तीर्ण बहुत चौड़ा है और उनको बाहु जुगल कंदर्प श्री व्यथित युवती गणे उसके जो दोनों बाहु है ना इस बाहु में कंदर्प मतलब कंदर्प सौर सर मतलब तीर्थ बाहु द्वारा ऐसे कंदर्प कंदर्प मतलब काम काम देव काम काम रूपी सौर को ऐसे निक्षेप कर रहा है छोड़ रहा है उससे युवती गण को मानस हृदय में जो मनस्ताव है ना मनस्ताव मतलब युवती हर समय चाहे सुंदर पुरुष मां पुरुष से उनको सुख मिले स्वाभाविक शरीर का द्वारा हर स्त्री चाहती जो पुरुष कैसे हमको सुख मिले नित्य और एक आया अप्राकृत जगत में भी है अप्राकृत जगत भी स्वयं भगवान कृष्ण उनको दुई बाहु इस प्रकार से कंदर्प सिद्ध स्वर को निक्षेप कर रहा है युवती का मन में और करने से युवती का मन में जो कंदर्प स्वर जब उनको वक्षस्थल में आके बीनते हैं उनका मन हृदय का वक्षस्थल का जो मनस्ताप एकदम खत्म हो जाता है नवरात्रि is speaking that how her heart feels by seeing Krishna. Now Krishna's chest is very wide and broad, very beautiful, and two hands of Krishna, it looks like as if the arrow of Cupid is throwing or releasing arrows through the hands into the heart of young ladies whose heart is burning with a desire to meet with the only male Krishna and the burning desire gets cooled down when they get hit by the arrow of Cupid which comes from the beautiful hand like hand of Krishna so Radharani is feeling that her heart is getting calm and cool by seeing Krishna's broad chest and the two cupid like arms kis prakar se manostap yuvati gan ko nash hota hai iska arth kar raha hai swarup bhagwan ka jo roop hai चंद्र का माफिक मुखमंडल है उत्पल मतलब शालुकपुर
जब फूल देखना खूब सुंदर फूटता है ना रात को राते रात्रि फूटता है सालुक दिन में नहीं कुमुद रात और कुमुद के सालुक फूल बने अच्छा कुमुद ही सालुक अच्छा एकदम सादा सादा होता है दिखने अपूर्व लगता है बांग्ला में यहाँ तो सालुक दिखाई नहीं देता है बांग्ला में जो पानी में देखो जब रात को जब सालुक फूल अर्थात कुमुद जैसे फूटता है ना पूर्णिमा पौधों से भी सुंदर लगता है इतना सुंदर लगता है और उसके भीतर ये भी बहुत सुंदर खाने के अच्छा लगता है मुझे एकदम सालुक का फूल वो ऐसा सुखा के रखोगा ना थोड़ा सा बालू में है ना भुनोगे ना एकदम फूल जाएगा खाने के एकदम नरम स्निग्ध हम लोग खाते थे पहले इतना सा होता है जैसे पद्म फूल में जो होता है ना भीतर इसी प्रकार सालुक का जो भीतर जो होता है ये बहुत अच्छा लगता है चलो इस प्रकार से उत्पल मतलब कुमुद और कर्पूर का माफिक उनको देखो जैसे स्निग्ध है कोमल है इस प्रकार मदन मोहन को देखते हुए मेरे वक्षस्थल में सुख लगते आनंद प्रदान करते His face is like moon and his body looks like A beautiful flower, kumud or shaluk, which you call it, which is very beautiful, which blossoms at night. And by seeing such, and which is very soft as well, by seeing that beautiful face and body of Krishna, Madan Mohan, Radharani's heart gets melted and becomes calm and very serene.